हेलो बच्चों, आज हम कक्षा यूकेजी में इंग्लिश विषय में लर्न साउंड ऑफ यू पढ़ेंगे और लिखेंगे। ठीक है बच्चों, आइए लिखते हैं। ए रेड बस, एक लाल बस। ए स्मॉल हट। एक छोटी झोपड़ी। ए बिग जग, एक बड़ा जग। ए स्मॉल मग, एक छोटा मग। ए फैट पप, एक मोटा कुत्ते का बच्चा। ए ब्लैक कप, एक काला कप। ए फैट कब, एक मोटा शेर का बच्चा। ए स्मॉल टब, एक छोटा टब। देखिए बच्चों, आप लोगों को आज क्या पढ़ना है, लिखना है लर्न साउंड ऑफ यू। ठीक है बच्चों, आपको ऐसे ही सुंदर राइटिंग में सारे लेटर अच्छे से बनाना है जैसे बने हैं। ठीक है बच्चों, पेज नहीं फाड़ना है, बार बार पेज नहीं करना है। ठीक है, और पेज को गंदा भी नहीं करना है। ठीक है बच्चों, नमस्ते बच्चों।